4 दिन बाद उसका बर्थडे था 10 अक्टूबर को। खुद अपने हाथों से जहर पिला रहे थे, अपने बच्चे को स्लो पॉइजन दे रहे थे। दिन ब दिन उसको मौत के मुंह में ढकेल रहे थे। हम हमारे हाथों से देते थे, हमें नहीं मालूम था कि ये पॉइजन दे रहे हैं हमारे बच्चे को। ऐसा मालूम होता तो हम क्यों देते। 11 नहीं 16 नहीं बल्कि अब तक 20 बच्चे मारे जा चुके हैं इस डेडली कफ सिरप की वजह से। और अगर मैं आपको इस पूरी घटना की टाइमलाइन बता दूं तो शायद आपका खून खौल उठेगा। एमपी के हेल्थ मिनिस्टर और डिप्टी सीएम ने बच्चों की मौत की वजह को ही निराधार बता दिया। राजस्थान के हेल्थ मिनिस्टर ने कहा कि कफ सिरप में कोई मिलावट नहीं थी, शायद इसमें गलती पेरेंट्स की हो सकती है। जबकि जिस सिरप की वजह से ये बच्चे मारे गए हैं उसके 2 साल में 40 से ज्यादा सैंपल फेल हो चुके थे। इतने फेलियर के बावजूद भी वो सिरप सरकारी अस्पताल में मुख्यमंत्री फ्री दवा योजना के नाम पर बच्चों को बांटा जा रहा था। नेता तो छोड़िए, एसडीएम तक सवालों से भागते हुए दिखे। जब पत्रकार ने पूछा कि पोस्टमार्टम बच्चों का क्यों नहीं कराया गया तो उन्होंने कहा कि पोस्टमार्टम की जरूरत क्या थी। उसके बाद बोला कि पेरेंट्स का कंसेंट नहीं था। और जब पत्रकार ने कहा कि किसी केस में कंसेंट था वहां पर पोस्टमार्टम क्यों नहीं कराया तो काम का हवाला देते हुए सवालों को टालकर वो निकल गए। 2 तरह के पोस्टमार्टम होते हैं। साइड होइए प्लीज, है ना, मुझे लेट हो रहा है। I'll give you a briefing in the evening. ओके। एट द एंड जब लोगों का दबाव बढ़ा तो 2 साल की बच्ची की कब्र खोदी गई ताकि उसका पोस्टमार्टम करवाया जा सके। यानी कि अथॉरिटीज को जो काम सबसे पहले स्टेप में करना था वो जनता के दबाव में किया गया। लगभग 20 बच्चों की मौत के बावजूद भी अथॉरिटीज का इतना स्लो एक्शन ये दिखाता है कि एक आम आदमी की जिंदगी सरकार के लिए, इन अथॉरिटीज के लिए कितनी ज्यादा सस्ती है। पर दोस्तों, मीडिया सवाल करे ना करे, हम तो जरूर करेंगे। ये वीडियो आप तक पहुंचाया है ह्यूमन ऑनलाइन ने। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।